गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम आपको बताएंगे कि निप्पल लाइन की रस्सी कैसे लगाई जाती है और किस तरह पुली में डाली जाती है। देख लो, इस तरह चीज़ों में पुली डाली जाती है और रस्सी ऐसे क्रॉस जाती है और ये लॉक लगाया जाता है इसमें। ये देख लो, मशीन से प्रेस किया जाता है, यहाँ गांठ लगाई जाती है कि पीछे ना आए, ये निकलता नहीं है, प्रेस करके लगाया जाता है। ये देख लो, और नीचे रस्सी ऐसे जो लगाएंगे तो ऊपर हो जाएगी रस्सी। ये देख लो, और इसमें नीचे लगा देंगे ऐसे करके। इसके साथ भी बिस्कुट लगता है।